तो राकेश भाई मुझे एक आईफोन एक्स, 2-4 बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, एक बंगला, 2-3 कैटरिंग कैफ, 4-5 दर्जन मियाँ खलीफा ऊपर से और एक सोने का ट्रक बहुत बड़ा सा। भोसड़ी के औकात में रह ले, खाल में रह ले। सुबह से देख रही हूँ औकात से बाहर जा रही है। सोना चाहिए ट्रक भर के। ये भी देख रही है कपड़े की बनवा के पहनी हूँ मैं भी। जिंदी मियाँ खलीफा मांग रही है। साले तेरे बाप ने भी वीडियो देखी है मियाँ खलीफा की, बड़ी शानदार होती है। अबे साले तेरे बाप ने भी देखी है बड़ी बड़ी गाड़ी है। राकेश बस